एक आदमी कितनी बार या फिर कितने समय तक हिचकियाँ ले सकता है? ये बात 20-25 हिचकी खाने की नहीं बल्कि हजारों लाखों हिचकियाँ एक साथ खाने की है। आइए जानते हैं डे 4 राइट आंसर ऑफ रैंडम क्वेश्चन। दरअसल दोस्तों इस इंसान ने हिचकियों के मामले में ऐसा कुछ कारनामा किया है जिसे देखकर आपके भी मुंह से हवा निकल जाएगी। दरअसल दोस्तों इनका नाम है चार्ल्स ऑसबॉर्न। इनका हिचकी खाने का वर्ल्ड रिकॉर्ड 68 सालों तक का है। जी हाँ, 68 ईयर्स, मतलब इन्होंने 1922 में हिचकी लेना शुरू किया और 1990 तक हिचकी लेते लेते इनकी मृत्यु हो गई। इनकी हिचकी इतनी तेज थी कि 1 मिनट में 21 बार हिचकी लेते थे। वैसे इनकी हिचकी का कारण अभी तक अज्ञात है, लेकिन यह एक अद्भुत और रोचक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। वैसे आपको लास्ट टाइम कब हिचकी आई थी कमेंट में बता देना, और फॉलो लाइक सब्सक्राइब तो आप अभी तक कर ही चुके होगे।